इस इवेंट में आपने ज्वाइन किया और मुझे बहुत अच्छा लगा आज आपको यहाँ देखकर। थैंक यू। आप सब लोग अच्छे होते बिफोर स्टार्टिंग आवर इवेंट वी आर ऑल लाइव नाउ रजनी, वी आर ऑल लाइव नाउ, हैप्पी टू गो। यस या so before starting our event, I would like Rashmi ma'am to say a few lines about IIW and then I can start the event. Hi Rajni, I think Rashmi has lost the connection. But I would like to say I'm also one of the directors in IIW. Sure. And this is a non-profit registered organization inspiring Indian women in London, UK and in India. And we try to do something wherein we can make a difference and to, you know, pull the women up and do something for them and make a mark somewhere in the culture, in the history and everywhere else. But it was lovely to see you all and I hope we have a lovely session. All the best. Okay, and since our audience is mostly from India, so we can also our conversation can be done in Hindi also. So if any of the speaker would like to speak in Hindi, they are free to speak in Hindi also. So I'm going to start the event. Thank you, Sarika ji. Rajni, we have Rashmi now. Rashmi, मैंने अभी मतलब Rajni was telling to speak something about IIW. I just spoke. Maybe you want to add a little more. That's perfectly fine, Sarika. We all are a team and we are all very passionate about doing something different. And we are indeed privileged to welcome all the esteemed guests here today at Inspiring Indian Women. Thank you so much for joining us. Thank you. So we have 1 minute here. We have Bob Blackman, sir. Say hello, sir. Hi. Namaste, sir. Okay, sir. Sir, see you soon in the evening, Bihangam Yoga. Okay. Okay. So thanks. Carry on, please. Thank you, Sarika ji. I'm Rajni Shah, Deputy Director of Inspiring Indian Women IIW for the Guwahati chapter. Ladies and gentlemen, esteemed guests and fellow Bollywood enthusiasts, welcome to the Inspiring Indian Women IIW event. Today we gather here to celebrate the theme of transformation in Bollywood as we delve into the shift from fantasies and dynasties to real stories. Join us on this captivating journey as we explore the evolution of our beloved film industry and the powerful impact it has on shaping societal narratives. Let the magic begin. We have with us our guest speaker, Sohan Sharma, who is a producer and a prominent speaker in national and international events. He has worked with many dignitaries of Bollywood industry and has been awarded with the prestigious award of ITFA. He is very humble and a very helpful person. So thank you, sir, for joining us in the today's evening. We have Sumit Mehta. He is a chartered accountant with more than 20 years of experience in corporate finance and investment banking. He is the author of Diagnosing GST for Doctors, published by CNBC Books 18. He has advised Indian transnational conglomerate on its investments in Maldives and Sri Lanka, and is currently part of the consortium advising a major state government on a MRQPP project in that state. Our next speaker is Umesh Kumar Agarwal. He's a columnist, geopolitical analyst, observer, international relation economic analyst, editor-in-chief, IndiaChronicle.in. And we have our lovely guests for the evening. So before starting our event, I would like to thank you all for joining our event, and we will make it a successful event. So I'm going to start my session with Sohan Shah, sir. I'm going to ask him the question in Hindi only because most of our audiences are from India. So, sir, आपसे कुछ पूछना है? जी बोलिए बोलिए. सर आपने तो बहुत बड़े बड़े फिल्मों में अपना योगदान दिया है, तो क्या आप अपने कुछ अनुभव हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे?
अनुभव जैसे आप एग्जांपल दीजिए क्या सर कुछ भी जो भी आपको अच्छा लगे या कुछ मेमोरीज जो भी आपको अच्छा लगे या कुछ बातें जो आपको हमेशा याद रहेंगी और आप चाहते हैं कि वो हम भी उस जर्नी का एक हिस्सा बने तो क्या आप हमें कुछ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करना चाहेंगे। देखिए इंडस्ट्री बहुत अच्छी है, लोग बहुत अच्छा काम करते हैं, सारे सेलिब्रिटीज अच्छे हैं और मैं तो महाराष्ट्र पुलिस के साथ मैराथन साइक्लोथॉन इवेंट करवाता हूँ ऑर्गेनाइज बाय महाराष्ट्र पुलिस और उसमें थोड़ा सा हिस्सा मेरा भी है और हम लोग महाराष्ट्र में ये सब करते हैं। फिर दुबई में हमारा इंटरनेशनल इवेंट होते हैं जैसे बुर्ज खलीफा में अभी करके आया मैं, तो वहाँ का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। सेलिब्रिटी को हम कहीं साथ में लेके जाते हैं तो सारे डाउन टू अर्थ है और बहुत अच्छे से बात करते हैं और फुल एंजॉय करते हैं, मस्ती करते हैं। सर दिशा फिल्म क्रिएशन के बारे में कुछ बताइए। दिशा फिल्म क्रिएशन मेरा प्रोडक्शन हाउस का नेम है और मैं इसमें एड शूट मूवीज वगैरह बनाने के लिए ये कंपनी खोली है, तो ये सब काम दिशा फिल्म के थ्रू होंगे और अभी अपकमिंग 2-3 प्रोजेक्ट है आपको थोड़े दिनों में पता चल जाएगा तो उसी में लगे हैं। जी सर। सर आपसे एक और बात पूछना था कि बॉलीवुड में आजकल एक चेंज देखने को मिल रहा है कि लोग फैंटेसीज और डायनेस्टीज को छोड़ के कुछ रियल स्टोरीज में ज्यादा फोकस कर रहे हैं और उसको मतलब ऑडियंस पसंद भी कर रही है, तो सर आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? रियल स्टोरी पर ही काम होना चाहिए और वही अच्छा लगता है, बनावटी चीजें अच्छी नहीं लगती है। और एक कहावत है ना ओल्ड इज गोल्ड, तो पहले की पुरानी पिक्चरें देखो तो आप सारी रियल स्टोरी पे ऐसा लगता है कि बैकग्राउंड में सारी चीजें सच में है तो उसमें कुछ बनावटी नहीं दिखता है। तो रियल स्टोरी हर कोई पसंद करता है आज के टाइम में। और मैं 2 दिन पहले केबीसी में गया था, अमिताभ जी भी उसके बारे में बहुत अच्छा बोलते हैं, उनका बात करने का तरीका बहुत अच्छा है, बहुत एक्सप्रे उनसे बहुत प्राउड फील होता है सुन के। वो हमेशा एक बात बोलते हैं कि हमको कुछ नहीं आता, हम कुछ न कुछ रोज नया सीखते हैं, तो उनके मुंह से ये सब चीजें सुननी बहुत अच्छी लगती है। जी सर। तो सर हम आपके पास फिर से आएंगे, अभी हम सुमित मेहता जी से कुछ क्वेश्चंस करना चाहते हैं। सुमित सर कैन वी हैव यू ऑन द स्क्रीन? यस टेल मी सुमित। So, I would like to ask you, what factors do you think have contributed to the shift from fantasies and dynasties towards a focus on reality and talent in Bollywood? Also, can you give us some examples? Sir, okay, if you are comfortable, you can also give the speech in Hindi. Okay, whatever. If you want in Hindi, okay. Then I can speak in Hindi as well. Acha, yes, hum Bollywood ko jo dekh rahe, Bollywood bhi ek business, ek dhanda hai. और धंधे में 3 चीजें होती है, पहला मार्केट, दूसरा सप्लाई चेन और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट है प्रोडक्शन। प्रोडक्शन इज डिपेंडेंट अपॉन द मार्केट, मार्केट को क्या चाहिए वो प्रोडक्शन देता है और इसको कंट्रोल करता है अ लार्जर थिंग विच इज द गवर्नमेंट एंड द इकोसिस्टम। आज जो चेंज आया है, हम लोग जो चेंज देख रहे हैं वो कश्मीर फाइल्स के बाद हुआ है, लेकिन हम अगर इतिहास में जाए कहाँ से ट्विस्ट हुआ। सी बॉलीवुड पूरा खराब नहीं है, हम बॉलीवुड को एक ही कलर से सबको खराब पेस्ट करें तो वी आर इंसल्टिंग द गुड क्राउड इन द बॉलीवुड हु इज वर्किंग फॉर द नेशन। और एक समय था, अब जैसे मैं बोलूं परेश रावल जी तो एकदम देशभक्त इंसान है, ओके वो भी बॉलीवुड में काम करते हैं, उनको भी तब शायद वो बोल नहीं सकते थे क्योंकि मजबूरी थी, क्योंकि ऊपर एक कांग्रेस की और उसकी इकोसिस्टम थी। हम सबको एक पहले तो सबको हम गलत नहीं बोल सकते, देयर आर सम बैड एप्पल्स बट देयर आर गुड एप्पल्स एज वेल, so we need to understand. Now we go back, agar hum dekhenge to there was a time when films addressed the social issues address kar rahi thi, uske andar samaj ke andar kya problems hai wo film ke through dikhai deta tha. Wahan se dheere dheere jaise 90s aur 2000s aaya to humne dekha ki dheere dheere drug money aane lag gaya, uske baad mein ISI funding through Daud and all, aur Daud ka involvement to itna open hai ki बड़े डायरेक्टर और एक्टर्स का ऑडियो टेप विद
साउथ पब्लिश हुआ है और मेनस्ट्रीम मीडिया ने कवर किया है, तो ऐसा नहीं है। और कुछ लोग तो आतंकवाद में इन्वॉल्व थे, संजय दत्त का नाम लेने में किसी को शर्म नहीं आनी चाहिए क्योंकि वो जेल में भी गए थे, उसके यहाँ AK-47 भी मिली थी, तो आतंकवाद के साथ इन्वॉल्व लोग भी थे और अच्छे लोग भी है फिल्म इंडस्ट्री में। तो अब चीज क्या है कि एक समय था ड्रग मनी आने लग गया, अंडरवर्ल्ड का मनी आ गया, दूसरे लोगों का पैसा आ गया, तो उससे एक अलग इकोसिस्टम बनने लग गई और वो इकोसिस्टम के कारण पूरी शिफ्ट आने लग गई। अब जब ये सरकार आई है, मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार आई है, उसके साथ में वापस एक इवोल्यूशन हो रहा है, एक रिफॉर्म आ रहा है देश में, लोगों के माइंडसेट में एक चेंज आ रहा है। और वो हमें कब दिखाई दिया, तो जब हमने कश्मीर फाइल देखी। आपने जो मुझे एग्जाम्पल पूछा, तो सबसे बड़ा एग्जाम्पल ऑफ पैराडाइम शिफ्ट, मेरी कंपनी का नाम पैराडाइम एडवाइजर्स है और एक पैराडाइम शिफ्ट यानी सबसे बड़ा शिफ्ट हम देखे, तो दैट इज इन फॉर्म ऑफ सक्सेस ऑफ कश्मीर फाइल। क्यों? क्योंकि सबसे पहले अगर 2014 तक ऐसी फिल्म बनाने की कोशिश भी करते तो गवर्नमेंट परमिशन नहीं देती, सेंसर बोर्ड पास नहीं करता, सेंसर बोर्ड ने पास किया और सबसे बड़ा चेंज आया इंडस्ट्री में। दूसरी चीज सोशल मीडिया, सोशल मीडिया के कारण जो मार्केटिंग हुई, उतनी मार्केटिंग कभी भी कोई फिल्म की नहीं हुई थी। रीजन बिकॉज देयर वाज अवेयरनेस इन द पीपल, लोगों के अंदर जो जागरूकता थी उसके कारण ये फिल्म को पब्लिसिटी मिली, जबकि सब लोगों ने कोशिश की थी। यहाँ मार्केट का जो फोर्स था इतना स्ट्रांग था कि सप्लाई चेन को तोड़ दिया। सप्लाई चेन यानी क्या, जो अपने मल्टीप्लेक्सेस है, जो सिनेमा एग्जीबिशन बिजनेस है, मल्टीप्लेक्स और सिनेमा हाउसेस, वो लोग इतने कंट्रोल में, उनपे इतना कंट्रोल है एंटी इंडिया फोर्सेस का, कि दे इवन वर नॉट रेडी टू डिस्प्ले कश्मीर फाइल्स। क्या हुआ, जब उसने देखा डिमांड है, फिर सोमवार मंगलवार से नए नए स्क्रीन्स ऐड होने लग गए, पहले स्क्रीन्स भी नहीं देने को तैयार थे उन लोग विवेक अग्निहोत्री को। सो दिस इज द सेकेंड पार्ट। और क्यों सप्लाई चेन यानी ये मल्टीप्लेक्स में चेंज आया, बिकॉज द मार्केट वॉज अवेलेबल। आज मेरे इंफॉर्मेशन में 70-80 ऐसी फिल्म्स बन रही है जो रियलिटी बेस्ड है, जो देश को फोकस कर रही है और देश को सही मायने में फोकस कर रही है, नॉट इन अ डिस्टॉर्टेड मैनर। टू गिव यू एन एग्जांपल, विवेक अग्निहोत्री ने फिल्म बनाई कश्मीर फाइल्स, उसके अंदर रियलिटी दिखाई गई थी। इसके पहले जो फिल्म बनाई थी इसके अंदर मीरपुरी मुस्लिम्स का यूके का फंडिंग था या फिर दूसरे लोगों का फंडिंग था, वहां क्या था, वहां टेररिज्म को ग्लोरीफाई किया। यह पहली जगह है जहां टेररिज्म को ग्लोरीफाई नहीं किया गया है। और वो प्रोडक्शन में सबसे पहले रिस्क लिया एक प्रोड्यूसर ने, जब लोगों ने देखा, दूसरे प्रोड्यूसर्स ने देखा भैया ये तो बहुत बड़ा मार्केट है, और उन्होंने देखा कि गवर्नमेंट भी अवेलेबल है कि वो लोग परमिशन देंगे, और जिस तरह से प्रेशर आया था मल्टीप्लेक्सेस पे कि आप डिस्प्ले कीजिए, उसका सक्सेस आप देखेंगे कि केरला फाइल्स में, केरला स्टोरी में किस तरह से स्क्रीन्स मिली जो कश्मीर फाइल्स में नहीं मिली थी। तो तीन चीजों में चेंज आया है, और मार्केट जब तक रहेगा तब तक प्रोड्यूसर्स रहेंगे, डायरेक्टर्स रहेंगे, फिल्म्स बनेगी। तो सबसे बड़ी चीज है मार्केट। सर एक बात मैं और ऐड करना चाहूंगी कि सर ठीक है, कश्मीर फाइल्स और केरला स्टोरी की बात तो आपने बोली, लेकिन रियल लाइफ में तो पहले भी फिल्म बनी थी, जैसे मैरी कॉम हो गया, चक दी इंडिया हो गया, सर ये सब इनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? सी इसलिए मैं कहता हूँ, सी पूरा बॉलीवुड गलत नहीं है, बॉलीवुड के अंदर स्मॉल फैक्शन से जो गलत काम करते, जो टेररिज्म, प्रो टेररिज्म, प्रो सेपरेटिज्म, प्रो फ्रिक्शन विद इन द ग्रुप्स। अब जैसे एक फिल्म बनी थी जिसके अंदर स्टेटमेंट्स को मरोड़ दिए गए थे, एक स्टेट में किसी एक कम्युनिटी ने रेप किए थे और वो दूसरी कम्युनिटी पे मट दिया गया टू फर्दर लेफ्टिस्ट एजेंडा। तो फिल्म्स अच्छी भी बनती है, खराब भी बनती है। इसलिए मैंने जब स्टार्ट किया, मैंने कहा कि हम बॉलीवुड को, पूरे बॉलीवुड को गलत नहीं कह सकते, बॉलीवुड में अच्छे लोग भी है जो अच्छी फिल्म बना रहे हैं, और सी बहुत अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन भी हुआ है। म्यूजिक में देखिए, हमारा जो बॉलीवुड के मूवीज के कारण जो सॉफ्ट पावर बना है, आज अफ्रीका, मैं मालदीव गया हूँ, मैं श्रीलंका गया हूँ, मैंने मालदीव और श्रीलंका में टैक्सी ड्राइवर से लेके प्रेसिडेंट तक में सबके साथ डील किया है। टैक्सी ड्राइवर्स क्या पूछते थे कि हम लोग जब बात करते थे टैक्सी में हिंदी, दे अंडरस्टूड हिंदी, उन लोग पूछते थे आप कहाँ से है, तो जैसे बम्बई पूछते थे तो बोलते थे अरे आपने ये हीरो का देखा है, अरे उनको, यानी जैसे हम एक गांव में जाएंगे तो कैसे उनको एक एक्साइटमेंट आ जाता है, बम्बई से आया तो इसने तो बॉलीवुड के लोगों के साथ मिला होगा।
वो एक सॉफ्ट पावर था, वो सॉफ्ट पावर उनके मालदीव में तो उनके कपड़ों में भी झलकता था, उनके पहनावे में झलकता था। तो बॉलीवुड हैज हेल्प्ड इन क्रिएटिंग सॉफ्ट पावर, अपना जो कल्चरल इम्पैक्ट है वो भी बढ़ाने में बॉलीवुड का ही हाथ है। आज पाकिस्तान में कितने सारे फिल्म बॉलीवुड की चलती थी, क्यों? बिकॉज दे कुड रिलेट विद द इंडियन कल्चर। दैट वॉज हाउ पाकिस्तान का जो पूरा प्रोजेक्ट है, जो टू नेशन थियरी है, वो डिमोलिश करने में एक तरह से बहुत बड़ा हाथ तो बॉलीवुड का ही है। ऑफकोर्स गलत लोग भी थे जिन्होंने ISI फंड लेके हिंदुइज्म के अगेंस्ट में बोला है, इंडिया के अगेंस्ट में बोला है, टेररिज्म को ग्लोरीफाई किया है, इंडियन गवर्नमेंट और इंडियन सोसाइटी को अंडरमाइन किया है। बट एज आई सेड, दे आर बैड एप्पल्स एंड गुड एप्पल्स। लेट अस लुक एट बोथ द साइड्स इंस्टेड ऑफ ब्रांडिंग ऑल द बॉलीवुड गाइज एज बैड। Thank you so much, sir. We will be back to you. Now I would like to ask Umesh Kumar Agarwal, sir. May we have you on the screen? Yeah, sure. Yes, I am on the screen. Yeah. Sir, what do you think that how has the emergence of new talents from diverse backgrounds impacted the transformation of Bollywood? And what changes have been observed in terms of representation and storytelling? See, first of all, I come from South. I'm from Chennai. Basically, main Hindi bol sakta hun, but main South se aata hun. And I have seen the diversity in a much larger way because I watch both the South movies, I watch Bollywood movies as well. बहुत सारा चीज हुआ है, जैसे डबिंग हो रहा है, रीमेकिंग हो रही है मूवीज की, वो स्टार्टिंग से चल रही है। मूवी लाइक रोजा जिसमें आपने सुना होगा सॉन्ग्स, दैट कैच द इमेजिनेशन ऑफ द एंटायर नेशन। ओके, उसमें भी रियल टाइम डिपिक्शन दिखाया गया था। एंड ऑल्सो इफ यू सी न्यू जगह से लोग आने लग गए, जैसे सुशांत सिंह राजपूत थे, वो जो थे उनकी जो एक्टिंग थी उसको सराहा गया। अभी देख लीजिए कितनी सारी मूवीज आ रही है, जैसे KGF 1, KGF 2, RRR, फिर इवन दिस बाहुबली 1 और 2, सब ने ब्लॉकबस्टर रिकॉर्ड्स किए। सो पीपल आर एक्सेप्टिंग, दे आर, इट्स अ वाइडर, बोलते हैं ना बॉलीवुड इंडियन फिल्म इंडस्ट्री इज नाउ अ डाइवर्स मेल्टिंग पॉट ऑफ ऑल द कल्चर्स। इवन द सॉन्ग जो था उसने ऑस्कर में भी अपना उस सॉन्ग, आई डोंट रिमेंबर द सॉन्ग नेम, दैट हैज ऑल्सो कैच द इमेजिनेशन इवन इन द ऑस्कर्स। आप देख लीजिए साउथ के जितने भी अगर मणिरत्नम है डायरेक्टर्स जिनके साथ, एंड इफ यू सी इवन ऐश्वर्या राय, सो स्टार्टेड अ डेब्यू इन साउथ विद अ मूवी इरुवर। एट वन पॉइंट ऑफ टाइम ड्यूरिंग द 80s यू हैड हीरोइंस फ्रॉम द साउथ डोमिनेटिंग द बॉलीवुड। देख लीजिए रेखा है, हेमा मालिनी है, जयप्रदा है, श्रीदेवी है, वैजंती माला है, देवर एक्ट्रेसेस हु कुड डोमिनेट द एंटायर बॉलीवुड इंडस्ट्री लाइक एनीथिंग। देखिए रजनीकांत, कमला हासन, रजनीकांत आप देखिए कभी ही विल नेवर गो एंड फिल्म प्रमोट हिज फिल्म्स, उसके पास इतने सारे थाउजेंड्स ऑफ फैन क्लब्स है। कमल हासन इवन एट दिस एज ही इज नाउ, उसको एक आइडल के जैसे लोग पूछते हैं। साउथ के अंदर आप देख लीजिए कि कैसे NTR, फिर MGR, फिर जयललिता, दे केम फ्रॉम द फिल्म वर्ल्ड, बट दे हैव लेफ्ट देयर मार्क। ओके, एंड इवन द फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ऑफ तमिलनाडु कलेंगर करुणानिधि, ही वॉज अ ग्रेट स्क्रिप्ट राइटर एज वेल। एंड इससे बहुत ज्यादा फर्क पड़ा है कि बॉलीवुड हैज अट्रैक्टेड टैलेंट्स फ्रॉम अक्रॉस द वर्ल्ड। आई थिंक इवन पीपल फ्रॉम हॉलीवुड हैव कम एंड वर्क्ड इन बॉलीवुड, द सॉन्ग, एवरीथिंग हैज एक्चुअली हेल्प्ड अस। थैंक यू। ओके, थैंक यू सो मच सर, यू हैव एक्सप्लेन सो ब्यूटीफुली। सो मैं फिर से सोहन सर के पास जाना चाहूंगी, उनसे और कुछ जाना है। जी जी बोलिए। 77 years of independence में Bollywood में movie में जो change आया है, वो हमारे देश के लिए positive side क्या है? आपको क्या लगता है? वो हमारे देश के लिए एक क्या पैगाम लाया है या क्या नया एक लहर ला सकता है? देखो message तो अच्छा ही दिया है, सबकी अपनी अपनी समझ है, लोग किस तरह से उसको समझते हैं, तो अच्छा ही message आएगा, उसमें कोई doubt नहीं है। बाकी तो सर ने बहुत अच्छा बताया, उनका नाम भूल गया जो पहले बता रहे थे, उन्होंने इंडस्ट्री के बारे में, सुमित मेहता सर। हाँ, जो मैं बोलने जा रहा था आधी बातें उन्होंने बोल दी। नहीं सर, यू कैन ऐड, आप बोल सकते हैं, कोई बात नहीं। अच्छी बात है, अच्छी बात बोली। और बोलिए जी सर।
तो हम देख रहे हैं कि आजकल बॉलीवुड के साथ साथ कुछ जो मतलब डॉक्यूमेंट्रीज है, डॉक्यूमेंट्रीज भी बहुत उभर कर आ रही है, बहुत शॉर्ट शॉर्ट फिल्म्स जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और जो एक्टर एक्ट्रेसेस है डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स के, उनका काम मतलब इंटरनेशनली बहुत प्रोत्साहन उनको मिल रहा है. तो उसके बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे क्या सर, कि वो मतलब डॉक्यूमेंट्रीज किस तरह से हमारे बॉलीवुड में भी एक अलग पहचान बना सकती है? डॉक्यूमेंट्रीज पे देखो, नए नए आर्टिस्टों को काम करने का चांस भी मिल रहा है, और पुराने तो है ही उसमें, और सबका अपना अपना कंटेंट है, कंटेंट के हिसाब से चलते हैं, तो जैसा कंटेंट है वैसा स्टोरी रहता है. जैसे अभी मैं आपको एक टॉपिक चेंज करके बात करता हूँ. अभी हम एक मूवी बना रहे हैं स्ट्रगलर के ऊपर. जैसे जितने भी आर्टिस्ट है जो इंडस्ट्री में घूमते हैं, इधर ऑडिशन देते हैं उधर देते हैं, जिनको काम नहीं मिलता है उनको हम देंगे, उनके ऊपर एक मूवी बना रहे हैं. तो बड़े बड़े हैं, उनको तो हर कोई पूछता है, इनको कोई नहीं पूछता है. तो ये इनको भी कुछ मिलना चाहिए कि काम मिले. जब बड़े वाले काम कर लेते हैं तो इनका तो कोई नंबर ही नहीं आता है, सब अपने परिवार में फैमिली में सबको बुलाते हैं. जो बहुत बहुत सारे लड़के लड़कियां जो सपने लेके यहाँ आते हैं और बॉम्बे में कुछ कर नहीं पाते, तो उनको लेकर हमने एक टाइटल रजिस्टर कराया अभी मूवी का, तो उसके ऊपर काम चल रहा है. जी सर, बहुत अच्छी बात कही आपने कि आप उन उन मतलब ग्रास रूट लेवल के जो स्ट्रगलर्स है, जो आर्टिस्ट है, उनके लिए आप लोग एक अलग मतलब सोच रखते हैं, और उनको भी आप लोग एक जगह बॉलीवुड में एक जगह देने की कोशिश करते हैं. तो इसके इसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आपने उन लोगों के बारे में सोचा जो लोग सालों से धक्के खा रहे हैं और उनको कोई नहीं पूछता. एटलीस्ट यू पीपल आर देयर. उसमें ऐसा नहीं है कि उनमें टैलेंट नहीं है, टैलेंट बहुत है, लेकिन वो सही जगह पहुंच नहीं पाते, उसकी कदर नहीं होती है. एक से बढ़कर एक टैलेंट है जो नए जो स्ट्रगलर है, तो जिसमें टैलेंट है वो बिल्कुल काम कर सकता है, इसको पूरा हक बनता है काम करने का. जी सर, तो ये बहुत अच्छे अच्छा आपका एक सोच है, और आप लोगों ने जो ये इनिशिएटिव लिया है कि न्यू जेनरेशन को भी आप लोग काम देंगे और उनके लिए भी एक बहुत अच्छा मतलब प्लेटफॉर्म बनाएंगे, ये बहुत अच्छी बात है. घनश्याम मुलानी जी शायद कुछ पूछना चाहते हैं. सर, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन. नमस्ते सर. सर आपकी आवाज नहीं आ रही, आप म्यूटेड हैं. मैं कहा सभी को हमारा बहुत बहुत नमस्कार. अभी सुमित जी ने हमें काफी अच्छा एनलाइटन किया इस सब्जेक्ट के ऊपर कि पहले क्या चल रहा था और आज क्या चल रहा है. देयर इज अ वास्ट डिफरेंस कि पीपल वांट टू सी रियल फैक्ट्स ऑफ लाइफ कि क्या पहले भारत में चल रहा था और बीच में हमें कहां मिसलीड किया गया था. हैंडफुल ऑफ पीपल आर देयर, हर इंडस्ट्री में होते हैं. जैसे सुमित सर बता रहे थे, डॉक्टर्स भी होते हैं, क्वैक डॉक्टर्स होते हैं, सभी डॉक्टर गलत नहीं होते. उसी तरह से पूरा बॉलीवुड खराब नहीं है, हैं उसमें हैंडफुल ऑफ पीपल हर सेक्टर में होते हैं, वो एक अपनी जगह पर है. लेकिन एक ये बात थी कि ये किस तरह से शुरुआत हुई. सर ने अभी बहुत अच्छे से गाइड किया था कि जो कश्मीर फाइल्स की मूवी थी, तो मुझे उनकी बात सुनते सुनते एक किस्सा याद आया. हालांकि ये पॉलिटिकल फोरम नहीं है, मैं भी पॉलिटिकल बात नहीं करना चाहता हूं, लेकिन एक उदाहरण के तौर पे कि जैसे ये भारत के अंदर जो ट्रांसफॉर्मेशन हुई, तो जो अन्ना हजारे जी ने एक कैंपेन किया था इंडिया अगेंस्ट करप्शन, और उसके बाद पूरे चेंजेस आने चालू हुए थे, इट वॉज जस्ट अ स्पार्क. उसी तरह से बॉलीवुड के अंदर मुझे जो थोड़ा बहुत याद आ रहा है कि एक नीरजा नाम की एक मूवी आई थी. Yes. और उसमें कुछ फैक्ट्स को सामने रखा गया था लोगों के कि इस तरह से फ्लाइट हाईजैक हुई थी, इस तरह से ये हुआ था, वो हुआ था, और वहां से वो जो सिलसिला है वो शुरू हुआ. लेकिन उस समय गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ज्यादा सपोर्ट नहीं था, इंफ्रास्ट्रक्चर का ज्यादा सपोर्ट नहीं था, और ये जो मशीनरी थी जो बॉलीवुड को कंट्रोल करने में लगी हुई थी कुछ अलग अलग तरीकों से, वहां से भी कोई सपोर्ट होने की उम्मीद नहीं थी. लेकिन वहां से जब ये यहाँ तक बात आई कश्मीर फाइल्स तक, और वहां तक भी काफी सारे हर्डल्स थे, लेकिन बॉलीवुड के जिन लोगों ने ये सारे कदम उठाए, जो पूरी उनकी सेट होगा, उनका पूरा जो टीम थी, यूनिट था,
उन्होंने जिस तरह से कष्ट किए वो सच में काबिले तारीफ उसे कहना चाहिए कि दे शुड रियली बी अप्रिशिएटेड फॉर इट। और उसके बाद में ये जो केरला जो स्टोरी आई तो रियली इट इज अप्रिशिएटेबल। और अभी मेरे ख्याल से यही कोई बता रहे थे कि 70-80 फिल्में इस तरह की कुछ बन रही है एंड इट इज नेसेसरी कि हमारी जो आगे आने वाली जनरेशन है इस देश की उन्हें इनलाइटन किया जाए कि भाई आपके पूर्वज कौन थे, आपके साथ आपके देश के साथ क्या क्या हुआ है, सच्चाइयां क्या है। हालांकि लोग कितना भी अपोज कर लें उस चीज को, ऐसी भी लॉबीज होंगी जो अपोज करेगी, लेकिन जो नेशनल इंटरेस्ट में काम करने वाले लोग हैं उनसे मैं आपके माध्यम से निवेदन करना चाहूंगा कि सब मिलकर के खड़े हों, जुड़े एक साथ और जो सच्चाई है वो आगे की जनरेशन के आगे रखने की पूरी पूरी कोशिश करें। हमारी तरफ से तो आपको पहले भी सहयोग था, आगे भी पूरा कोऑपरेशन रहेगा। धन्यवाद मौका देने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत अच्छा कहा सर आपने और बहुत अच्छा लगा सर आपसे सुन के। बिल्कुल सही कहा आपने कि हमें अपना ग्रास रूट पता होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि हमारे पूर्वज कौन है और हम हैं। तो थैंक यू सो मच फॉर एनलाइटिंग अस। दीप्ति जी को शायद कुछ पूछना है। दीप्ति मैम, कैन वी हैव यू ऑन द स्क्रीन? नमस्ते, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ओवर। मैं इजिप्ट से हूँ और इजिप्ट में रहती हूँ। As mentioned by our previous speaker that, you know, Bollywood has certainly played a very, very strong positive role in spreading the culture altogether. So I've been noticing from 22 years ki wahan pe jab aap utrenge airport ke bahar aur agar aapke kapde bhartiye hain to wo aapko sabse pehle ek hi sawal poochte hain, Amitabh Bachchan. That simply means, do you know Amitabh Bachchan? So alag alag deshon mein alag alag log popular hain. Bollywood अच्छा है या खराब है, I believe this is all about perception, what kind of films are being watched. पहले भी अच्छी फिल्में बनती थी, उनको आर्ट फिल्मों का नाम दिया जाता था। आज जो फिल्में बनती है वो मेन स्ट्रीम में बनती है, बड़े बजट्स के साथ बनती हैं, तो हम लाइव मेन स्ट्रीम में देखते हैं। और संस्कृत में कहते हैं परिवर्तनम इव स्थिरम अस्ति, ओनली कॉन्स्टेंट इज चेंज। सो एक ही तरह की फिल्में कभी भी नहीं बनी है। पहले साइलेंट एरा था, ब्लैक एंड व्हाइट फिल्म आई, देन कलर्ड फिल्म्स आई, पेरिफ्लेक्स 2, VFX, 3D, टेक्नोलॉजी ड्रिवन और अब रियलिटी। तो एवरी, मुझे लगता है बॉलीवुड में एक फिल्म थी जिसका एक डायलॉग है, आई एम नॉट श्योर, वो शायद विद्या बालन ने कहा था कि फिल्में चलती है सिर्फ एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। आई डू नॉट अग्री विद दैट, because films are not about just entertainment, it's also about education, exploring critical issues and learning about new cultures. hum log kai film mein dekhte hain, kafi cheeze filmon se seekhte hain, jaisa maine pehle bhi kaha ki filmon mein jaake ya kisi bhi, it's a medium of art, thorough art, aur koi film nahi chalti hai uski wajah bahut kuch ho sakti hai, poor content ho sakta hai, डिफरेंस में डेमोग्राफिक डिफरेंसेस हो सकते हैं और भी कुछ हो सकता है। पर मुझे लगता है आज की फिल्मों में जो रियलिटी दिखाई जा रही है उसकी रीजनिंग रियलिटी को इस लार्जर देन लाइफ स्केल पे जो दिखा रहे हैं उसकी रीजनिंग है कि आज हम ये देखना चाहते हैं लेकिन जरूरी नहीं है कि अगले 10 साल बाद भी हम ये देखना चाहें, तब हम और आप बैठ के यही बात कर रहे होंगे कि ये क्यों नहीं दिखाया जा रहा। तो एवरी एरा एवरी टाइम has a different needs and that needs has to be understood well by all kind of all sort of art mediums and this is how it should be presented and you know delivered to the audience and this is what is the responsibility of all the art and all kind of field people who are you know on the mainstream media. Main filmon ki bahut zyada shaukeen personally nahi hu lekin ha फिल्मों के रोल्स को हम वो नहीं कर सकते। अब हम कई बार नेपोटिज्म की बात करते हैं, आई एम वेरी एनालिटिकल, मुझे ऐसा लगता है नेपोटिज्म और ये सब बातें बहुत बेबाक और बहुत ही बेमानी सी है। जब पापा का बिजनेस बेटा संभालता है तो पापा का हीरो होने का उसका उस फायदा बेटा क्यों ना उठाए। आई मीन इट कुड बी अनदर वे बट आई जस्ट फील दिस वे, आई मीन दिस कुड बी वन वे ऑफ लुकिंग एट इट। Definitely others, जैसे सोहन जी ने कहा, others need to have a chance, other needs to have a different, you know, ways to reach out there. But
it's very easy to criticize anything, but it has many more dimension and spectrum to look out. Thank you. Rajni ji, I would like to add one more point in this regarding dynasty. Rajni ji, can I speak? Yes, sir, you can speak. Yeah, actually, if you see, nepotism is not defined like ek actor ka ladka actor banega. What they are doing right now is some actors are creating their own production houses. They are owning the distribution networks also. They have access to finance from questionable sources as well. And they are preventing the entry of new people so that only the star kids are getting launched. So I have a problem against that ecosystem which is being developed and it is being glorified. And the way it is being done, we have seen many average actors. Ritik Roshan ko chhod dijiye, baki agar sab dekhe to very, we have average actors. Okay, so this is actually, that's a reason that the South films are doing well in Bollywood now. Because Bollywood has lost its essence because of widespread nepotism. Content nahi hai unke paas. They are just trying to, aapko screenplay mein kya dikhai deta hai? Only some exotic locations, skimpy clothes, kuch raunchy item numbers, nothing more than that. Okay, so this is the reason the South films are gaining prominence. The work culture, the other thing, it's very good in South. This is what I would like to add. Thank you. Here, the point is, nepotism has various dimensions. Now, let me give an example. People say that Abhishek Bachchan is not a great actor because people, logon ne kya kiya, usko benchmark kiya Amitabh Bachchan ke saath. अब अमिताभ बच्चन भी कभी ट्वीट में पोएम्स लिखते खुद की और हम लोग मैं सोचता हूँ कह रहे यार क्या बकवास पोएम्स लिखते हैं. पोएम्स तो हरिवंश राय जी लिखते थे. आज प्रॉब्लम है बैगेज आता है. आज सबसे बड़ा है कि अगर अमिताभ बच्चन अगर पोएट बनते तो उनपे बैगेज होता ही टू बकवास है क्योंकि नोबडी कैन बीट हरिवंश राय बच्चन. आज भी उनकी पोएम है अग्निपथ. That is an amazing poem. उनका एक ही सिर्फ ये था कि मस्ती का तन it was मस्ती का तन क्षण भर जीवन परिचय मेरा. ओके, दैट इज हाउ ही इंट्रोड्यूस्ड हिमसेल्फ. अमिताभ बच्चन के आज ये हम लोग जो बोलते स्टार किड्स हैव टू फेस अ बिग चैलेंज ऑफ फिटिंग इन टू द शूज ऑफ देयर पेरेंट्स. दे हैव टू बी बेटर देन देम. लेकिन जो उमेश जी ने बोला उसके अंदर एक सत्य है. जैसे सुशांत सिंह के हाथ में से कितने मूवीज गए. क्यों? क्योंकि there was a nexus, there was a mafia which was controlling कि आपको किसके साथ मूवी करेंगे, हम किसको लॉन्च करेंगे, किसको लॉन्च नहीं होने देंगे. तो ये जो नेक्सस है ये तोड़ना जरूरी है. बॉलीवुड में ये प्रॉब्लम है, उसके कारण नया टैलेंट नहीं आ पा रहा है. एंड नया टैलेंट सिर्फ एक्टर्स का नहीं है, नया टैलेंट डायरेक्टर्स का है, स्क्रिप्ट राइटर्स का है. जो उमेश जी कह रहे थे बहुत सही बात बताई कि आज के तारीख में हमारे पास नई स्टोरीज है. आज साउथ की मूवी देखिए, फैंटेसी है. KGF इज, चलो KGF इज रियल. RRR is a fantasy in a way. It is a fictionalized fantasy. Bahubali is a bigger fantasy, historical mythological fantasy. लेकिन वो चल रही है because the people in South, उनके यहाँ जो talent है, they are understanding the pulse of the nation. उसको मैं वापस, I will go as a chartered accountant, as a business person. उनको बाजार में क्या चाहिए, बाजार में लोगों को क्या चाहिए, उनको वो नर्व उनके हाथ में, तो उन लोग exactly वो दे रहे हैं. दूसरी एक बहुत बड़ी चीज है जो सोहन जी ने भी कहा था के 77 ईयर्स ऑफ फिल्म में बहुत कंट्रीब्यूशन. और ऐसा नहीं है कि 77 ईयर्स में हुआ, उसके पहले फिल्म इंडस्ट्री तो हम लोग अर्ली 1900s में इंडिया में आई है, आज की नहीं है. सी, फिल्म इंडस्ट्री की हिस्ट्री देखेंगे तो फिल्म इंडस्ट्री पहले बॉम्बे, फिर कलकत्ता, फिर लाहौर में थी. बॉम्बे और कलकत्ता में इसलिए थी क्योंकि जो रील्स आती थी फिल्म वो लंदन से शिप होके आती थी, सो दे नीडेड अ पोर्ट, इसलिए ये दो जगह पे. बाद में लाहौर आया और बॉम्बे पार्टीशन के बाद बना है और उसके अंदर जो नेगेटिव इन्फ्लुएंस था बिकॉज ऑफ द द लेफ्टिस्ट पीपल ऑफ साई लुधियानवी या फिर कैफी आजमी, ये सब लोग, तो ये लोग तब तो मुस्लिम लीग के साथ एसोसिएटेड थे जो लोग यहाँ आए हैं और यहाँ रह गए. आफ्टर वोटिंग फॉर पार्टीशन दे स्टेड बैक इन इंडिया. राधा साई लुधियानवी तो लाहौर गए, लाहौर से वापस इंडिया आ गए क्योंकि उनको वहां धंधा नहीं दिखा. ओके,
तो हम लोगों ने ये भी देखना चाहिए कि 77 ईयर्स और उसके पहले व्हाट वाज द रोल ऑफ द फिल्म रादर यू नो हम लोग मुझे मैं ये एंगल से देखना चाहूंगा फिल्म इंडस्ट्री को कि फिल्म इंडस्ट्री लोगों को संस्कार देती है, लोगों को हिस्ट्री, लोगों को रियलिटी चेक दिखाती है. हम लोग अगर बोले कि सिर्फ माइथोलॉजिकल फिल्म बननी चाहिए तो वो लोग बोर हो जाएंगे. लोगों को रियलिटी भी देखनी है, लेकिन रियलिटी शुड बी इन अ वेरी एंटरटेनिंग मैनर एंड अ वेरी कंस्ट्रक्टिव मैनर. मैं एक यहाँ बात बोलना चाहूंगा, संस्कार भारती करके एक ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने मुंबई यूनिवर्सिटी में संगोष्ठी रखी थी जिसमें पूरे देश के फिल्म इंडस्ट्री के पार्टिसिपेंट्स आए थे. एंड इट वॉज नॉट जस्ट हम लोग सिर्फ बॉलीवुड देख रहे हैं, बॉलीवुड है, बाद में तेलुगु फिल्म से, तमिल फिल्म से, मलयालम फिल्म से, कर्नाटका, दो इट इज अ वेरी स्मॉल इंडस्ट्री, इट इज अ वेरी गुड इंडस्ट्री, दो मार्केट बहुत छोटा है और लोग बहुत कम है. बंगाली फिल्म इंडस्ट्री, भोजपुरी तो बहुत बड़ी है. सो वी हैव ओडिया फिल्म इंडस्ट्री, मराठी फिल्म इंडस्ट्री वेरी बिग. तो इन लोग सब के साथ संगोष्ठी की थी कि देश में फिल्म की क्या जरूरत है, हम लोग क्या स्किम्पी क्लोथ्स में आइटम नंबर करें, गंदे डायलॉग्स हो, गाली गलौज हो, गलत पोर्ट्रेयल ऑफ संस्कार हो, वो होना चाहिए या व्हाट इज द फिल्म गोइंग टू डू. तो 75 इयर्स एंड बिफोर दैट आल्सो फिल्म्स हैव गिवन अ पॉजिटिव थिंग. फिल्म्स, सम फिल्म्स हैव गॉन नेगेटिव, दे हैव डन सटल प्रोपेगेंडा, लेकिन हम लार्जर एंगल से देखेंगे तो फिल्म्स हैव हेल्प्ड द सोसाइटी. एक ही है कि ये जो माफिया भी बैठा है, ये माफिया को कंट्रोल करना और अलग नए इन्वेस्टर्स आए, अनेक टैलेंट आए, इन्वेस्टर्स टैलेंट को मौका दे, तो हमें एक पॉजिटिव साइड दिखने को मिलेगा. जी सर, बहुत खूब कहा आपने. हर जगह पे पॉजिटिव एंड नेगेटिव एस्पेक्ट दोनों ही होता है, तो वी शुड ओनली फोकस टू द पॉजिटिव थिंग्स. एंड व्हाट मार्केट डिमांड्स, इट डिपेंड्स अपॉन व्हाट इज गोइंग ऑन इन द सोसाइटी आल्सो. आज से कुछ महीनों पहले एक मूवी आई थी, मिसेस चैटर्जी वर्सेस नॉर्वे. इन दैट मूवी रानी मुखर्जी हैज डन अ स्प्लेंडेड जॉब. उनका जो एक मदर लव है, उनका एक सेक्रीफाइस है, एक जो एक मदरली एक नेचर दिखाया गया है, जस्ट शी कैन रन टू एनी ऑड्स इन ऑर्डर टू गेट हर चिल्ड्रन बैक. सो वो जो एक स्ट्रगल दिखाया गया एक माँ का उनके बच्चों के साथ, शी हैज फॉट विद हर फैमिली, विद हर हस्बैंड, विद द नेशन, हाँ, विद द गवर्नमेंट. सो वो जो एक चीज दिखाया गया है वो हमारा एक बहुत पॉजिटिव साइड था कि दो वी आर इन द मॉडर्न एरा, बट ये जो माँ और बच्चे का जो प्यार है वो आज सदियों से चला आ रहा है और वो तब तक रहेगा जब तक सूरज चांद रहेगा. तो उस चीज को रानी मुखर्जी ने बहुत अच्छे से पोर्ट्रेट किया और उसके साथ साथ हम लोगों को एक मैसेज भी मिला कि एक माँ अपने बच्चों के लिए किस हद तक जा सकती है और उनके सेक्रीफाइसेस को हम और ज्यादा प्रशंसनीय है और उनके सेक्रीफाइसेस को हमने समझा, अपने अपने लाइफ में हम उसको किस तरह से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं. तो बॉलीवुड ने बहुत हमें अच्छी अच्छी मूवीज दी है जिससे हम बहुत कुछ सीख भी सकते हैं. शायद घनश्याम जी को कुछ पूछना है. सर, यू आर, कैन वी हैव यू ऑन द स्क्रीन? या आई एम ऑन द स्क्रीन. अभी आपने जो कहा वो तो हमने सुना और जो सुमित सर कह रहे थे, और मेरे ख्याल से मेजॉरिटी ऑफ द पीपल ओवर हियर, उमेश जी होंगे या सोहन जी होंगे, सबका ओपिनियन यही है, या हमारे मेरे ख्याल से मोटवानी सर भी होंगे. तो एक चीज है कि जो नेगेटिविटीज है उसको रूट आउट करना बेहद जरूरी है, एंड वो नेगेटिविटीज के कारण क्या है ये आइडेंटिफाई करना भी जरूरी है उसके लिए. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज मॉनिटरी बेनिफिट्स हैं ये नेगेटिव फोर्सेस के वगैरह जो भी है, वो तो है, वो तो स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं. लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो मेरे ख्याल से सुमित सर ने अपने बातें बात करते हुए टच किया था इसके पहले जो दो बार उन्होंने बात की उसमें, कि इट इज अ सॉफ्ट डिप्लोमेसी. It is a soft diplomacy because it is connected with all the other countries जहां पर की Indians हैं या जो foreigners हमारी movies देखते हैं. Indian movies काफी सारे world में, पूरे world में काफी सारे देशों में देखी जाती है. काफी सारी ऐसी populations है अलग अलग countries में जो हिंदी समझते हैं, बात नहीं कर पाते. तो ये जो soft diplomacy का हमारा जो एक तरीका है, क्योंकि अगर आप देखोगे कि US के भी जो films है ना वो भारत में देखे जाते हैं, कई सारे इसमें देखे जाते हैं. So, ये जो सॉफ्ट डिप्लोमेसी का जो एंगल है कि भारत को किस तरह से पोर्ट्रे किया जाना चाहिए विभिन्न देशों में, एक मॉनेटरी एस्पेक्ट तो एक अलग ही हो गया, कंट्रोल रखना बॉलीवुड पे अपने मॉनेटरी बेनिफिट के लिए एक अलग हो गया,
लेकिन हमारे देश का जो कल्चर है, जो संस्कृति है, उसको किस तरह से पोर्ट्रे करना और उसको सही एंगल से सही इसे पोर्ट्रे किया जा रहा है कि नहीं, या फिर हमारे देश का एक इमेज खराब हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये देखना भी हम सबकी उतनी ही जवाबदारी बनती है जितना कि बॉलीवुड वालों की। हम ये नहीं कह सकते कि पूरी जवाबदारी हमने बॉलीवुड पे दे देनी चाहिए, लेकिन अगर कहीं नेगेटिविटी पोर्ट्रे हो रही है तो हमने भी उसको किसी ना किसी तरीके से, भले अनडिक्लेयर्ड बॉयकॉट कहिए या जो भी कुछ कहिए, ऐसा कुछ करना चाहिए कि इन लोगों को कहीं पर भी ये प्रमोट नहीं होने पाए, खास करके भारत में, क्योंकि इंडिया इज द बिगेस्ट मार्केट, पहली बात तो ये है। तो सबसे ज्यादा इनकम अगर कहीं से हो सकता है, सबसे ज्यादा व्यूज अगर उन्हें कहीं से मिल सकते हैं, चाहे वो ओटीटी हो, चाहे थिएटर्स हो, सिनेमा हॉल्स हो, मल्टीप्लेक्सेस हो, तो सबसे ज्यादा यही होता है। तो हमारी सभी की जवाबदारी बनती है ये सब करना, और जिसमें सिर्फ बॉलीवुड का पूरा जवाबदारी तो नहीं दे सकते, लेकिन हाँ, बॉलीवुड विल डेफिनेटली प्ले अ मेजर रोल एज टू व्हाट आई अंडरस्टैंड, क्योंकि वो सबकी जड़ जो है वो वहीं पे कुछ लोग होंगे, गिने चुने या हैं ऐसे कह सकते हैं। तो ये सब चीजों को भी ध्यान में रख के आगे का सोचना ये सभी के लिए बेहद जरूरी है, ऐसा मुझे लगता है। आप सबकी राय अलग हो सकती है, लेकिन जो भी है, ये जो मेरे दिमाग में जो बात आई, ये समझ लीजिए जो मुद्दा आया या जो पॉइंट आया, क्योंकि इट इज नॉट ओनली अबाउट एंटरटेनमेंट, इट इज अ सॉफ्ट डिप्लोमेसी विच ऑल्सो पोर्ट्रेज अवर कल्चर, अवर एथोस, द इंडियन सिविलाइजेशन बिफोर द वर्ल्ड, एंड विच इज अ मैटर ऑफ रिस्पेक्ट फॉर एवरी इंडियन, दैट इज वॉट आई बिलीव। सो थैंकिंग यू फॉर लेटिंग मी पुट माई व्यूज। Absolutely, sir. यहाँ पे मैं एक बात मैं कहना चाहूंगी कि विद्या वालन जी ने एक बार कहा था कि किसी ने उनसे कहा था that you always wear sari, whether you go to the public places or you go to award function or for the film promotion, you always wear sari. So if you look to other actresses, they wear shorts or they are comfortable dress, but you always look in sari. So then she replied in a very beautiful way. She said, I will portray myself in the dress I am comfortable to. And if you can accept me in this look, it's okay. If you can't, then it's your problem. So, ये आज याद आई उनकी बातें, तो बहुत अच्छी लगी ये बात कि हाँ, भारतीय सभ्यता को हमें बरकरार रखते हुए अपने एंटरटेनमेंट के बारे में भी सोचना चाहिए, और अगर हम देख रहे हैं कि कुछ गलत हो रहा है तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि हम उसके खिलाफ कुछ बोले। तो शायद पॉलमी जी कुछ बोलना चाहती हैं। मैम, कैन वी हैव यू ऑन द स्क्रीन? एम आई ऑडिबल? या नमस्कार, थैंक यू फॉर दिस एनलाइटनिंग सेशन। आई हैव नोन सुमित जी फॉर मेनी इयर्स एंड कनेक्टिंग विद ऑल ऑफ यू इज अ प्लेजर। I have come from the serial industry, thoda bahut kiya, but I'm a Kathak dancer primarily. So I think if I see Ghanshyam Mulani speaking about soft diplomacy, I do know that the Indic knowledge systems and the Indic heritage that we talk about also talks about universalization. So there are some themes which go universal. And I will not say mythology, lekin actual storytelling jo hai, uska ek revival hume dikh raha hai abhi. But my question is that as the funds dry up for those movies, do we see, and this is for Sumit ji, do we see where will the funds come for pro-nationalist movies? Because the funds will trickle down slowly. And how are the opportunists going to react to it? For instance, Adipurush is an opportunistic movie without doing proper research and convoluted facts, that's for sure. But we see Chandra Prakash Dwivedi, who was, made a very beautiful serial. I worked with him. I've seen, I worked with Ramanand Sagar ji for Shri Krishna and Alif Laila. So working with them, I find that they had the spine of their own and they knew how to push their pro-nationalist agendas, even though there were people like Bhaskar, the director general of Doordarshan, he was giving them a tough time. The Congress was giving them a tough time. I see them coming back, but I want to know where will the funding come from? And this is my question to Sumit. Thank you, Poolami Didi. First thing is, Poolami Didi also had played the role of Devki in Shri Krishna by Ramanand Sagar. She was also in Chanakya. Namaskar. Namaskar. Thank you so much.
I'm a Kathak academic researcher also, and I'm researching on Lachhu Maharaj's cinematic choreographies. So that is a different topic, so, but yes. The point is money. This is so first thing is, where is the money coming in? The fourth area is the traditional area. इन्वेस्टर्स कौन है सबसे पहले? तो अगर हम बॉलीवुड इंडस्ट्री देखें, बॉलीवुड में मैं बॉलीवुड भी नहीं बोलना चाहिए क्योंकि बॉलीवुड इज अंड कॉपी ऑफ हॉलीवुड, लेकिन अगर हम हिंदी बॉम्बे का हिंदी फिल्म इंडस्ट्री बोले तो उसके अंदर कौन है? सिंधी, देयर आर सम फॉरेन सोर्सेस व्हिच आल्सो ऑपरेट थ्रू द अंडरवर्ल्ड, जो हमें बोलने की जरूरत नहीं है। दाऊद का पैसा लगा था इंडियन बॉलीवुड में, वो सबको पता है कौन से फिल्म इंडस्ट्री लोग के थ्रू पैसा लगता था, वो भी सबको पता है। तो पैसा कैसे आएगा आज के तारीख में? आएगा इसमें पोलोमी जी, सबसे बड़ी चीज है मार्केट, मार्केट, मार्केट। यू नो, एक यू नो विद्या बालन ने बोला था एंटरटेनमेंट, मैं बोलूंगा मार्केट। जब उनको कॉन्फिडेंस आएगा कि फिल्म्स चल रही है तो उसके पीछे पैसा भी लगेगा। लोगों ने क्यों ऐसे फिल्म्स में पैसा नहीं लगाया था जब तक कश्मीर फाइल्स नहीं आई थी? क्यों विपुल भाई में इतना कॉन्फिडेंस आ गया कि वो केरला स्टोरी जैसा कंटेंजियस इश्यू पे हाथ लगाए? क्यों? क्योंकि उसको पता था कि मार्केट में डिमांड है, और जब मार्केट का डिमांड लोगों को पता चलेगा, उन लोगों को ये भी पता चलेगा कि देयर इज अ गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी जो रोकेगी नहीं फिल्म को। ओके, आज के तारीख में सबसे इंपॉर्टेंट है एटलीस्ट उनको पता है कि फिल्म रिलीज होने देंगे, और रिलीज होगी बाद में लॉ एंड ऑर्डर को मैनेज करने की भी ताकत ये फिल्म यू नो गवर्नमेंट रखती है। ऐसा नहीं कि वो एक विश्व रूपम करके मूवी आया था साउथ में, उन्होंने बोला कि हमारे रिलीजियस फीलिंग्स, और कमल हसन का मूवी था तो यू नो जयललिता ने बंद करा दिया था, तो वो उनको फिल्म इंडस्ट्री को भी पता है। और दूसरी चीज क्या है कि जो ड्रग मनी आ रहा है, जो माफिया मनी आ रहा है, इसके ऊपर मैंने दूसरे एंगल से, नाउ दिस इज नॉट अ लीगल डिस्कशन ऑन द लूपहोल्स इन लॉ के हाउ फॉरेन मनी इज कमिंग इनटू इंडिया, सो आई विल नॉट टॉक अबाउट द लीगल पार्ट, जो मैंने और कई यूट्यूब चैनल्स में बात करी है। लेकिन इंपॉर्टेंट है कि ये पैसा ड्राई होने लगेगा आज के तारीख में। एक दूसरी चीज, बड़ी चीज है कि जो बड़े इन्वेस्टर्स है, जो बिग बैनर्स को फंड करते रहे हैं, आज अगर जो बड़े बैनर्स है उसको जब 500 करोड़ की फिल्म या 200 करोड़ की फिल्म बनानी थी, वो लोग सिर्फ 10 लोगों को फोन करेंगे, 20-20 करोड़ रुपए आ जाते थे। व्हाट वाज द रीजन फॉर पठान टू बी इन सच अ बिग प्रॉब्लम? वो क्यों डर गए थे? प्रोड्यूसर्स, इन्वेस्टर्स, डायरेक्टर्स, और सबसे बड़ी बात कि इवन शाहरुख को डरा हुआ था। कैन आई रिक्वेस्ट पीपल टू कीप देयर फोन्स ऑन यू नो पुट देमसेल्व्स ऑन म्यूट, क्योंकि डिस्टर्बेंस आ रहा है। उसका रीजन है कि अगर इस तरह से फिल्म फ्लॉप होने लगेगी तो जो बड़े बिग टिकट इन्वेस्टर्स है उन लोग कभी भी पैसा नहीं लगाएंगे बिग बैनर्स में, तो बिग बैनर्स का वहां एक बहुत बड़ा लॉस होता है और उन लोग आगे से पैसा रेज नहीं कर सकते। तो वो पैसा धीरे धीरे बिग बैनर से यहाँ डाइवर्ट होगा। हम लोग कोई इनऑर्गेनिक एक्टिविटी नहीं कर सकते, मार्केट में कॉन्फिडेंस आएगा इन्वेस्टर्स में, और जो इन्वेस्टर्स है सबको गणित बहुत अच्छे से समझ में आता है। जो चारों कम्युनिटीज मैंने बोला उन लोग को गणित उन लोग बचपन में सीख लेते, तो उनको कोई सिखाने की जरूरत नहीं है। उनको मार्केट दिखा तो उन लोग भी पैसा लगाएंगे। उनको कॉन्फिडेंस आना चाहिए कि जो डायरेक्टर है, जो प्रोड्यूसर है, वो प्रोजेक्ट कंप्लीट करेगा। उतना उनको कॉन्फिडेंस होना चाहिए, उनको स्टोरी बराबर समझ में आनी चाहिए। मेरे पास भी कुछ लोग आए थे, अरे हमें भी पैसा चाहिए। मैं बोला मुझे फिल्म इंडस्ट्री समझ में नहीं आती, मेरे ऐसे कोई कॉन्टैक्ट्स नहीं है कि मैं फंडिंग रेज करके दूं। लेकिन उन लोग के पास से मैंने बोला कि भैया मुझे आप प्रपोजल तो दो, तो उन लोग ने ऐसा, हाँ 1.5 करोड़ लगेगा। अरे 1.5 करोड़ का ब्रेकअप तो दो। आज मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं इवन बैंक को जब प्रपोजल देता हूँ तो हम लोग बोलते हैं कि भैया लैंड का इतना है, कंस्ट्रक्शन का इतना है, मशीन ये वाला मशीन इतना, ये वाला मशीन इतना। तो ब्रेकअप उतना ट्रांसपेरेंसी फिल्म इंडस्ट्री में भी आना पड़ेगा, जो आने लगेगा, थोड़ा बहुत आ गया है, आगे लोगों में आएगा, तो उससे ही काम होने वाला है। सो फंडिंग विल कम, क्वालिटी कंटेंट लोगों को जरूरत है। आज ओटीटी में कितना कंटेंट बन रहा है, क्यों बन रहा है? बिकॉज देयर इज अ डिमांड एंड देयर इज फाइनेंसियर्स अवेलेबल। रजनी जी आप म्यूट पे हो।
तो मैं सोहन जी से, जब हम फाइनेंस की बात कर ही रहे हैं, तो मैं सोहन जी से एक बात पूछना चाहूंगी कि आप तो पूरा ट्रांजिशन ला रहे हो, यू आर इंट्रोड्यूसिंग न्यू टैलेंट्स, तो फाइनेंस में आपको कितनी तकलीफ होती होगी या आप कैसे मैनेज करते होंगे? आज की तारीख में मुश्किल होता है, पर टीम वर्क रहती है तो मैनेज कर लेते हैं कहीं ना कहीं से। क्योंकि न्यू चैलेंज पे पैसा लगाने का रिस्क लेना तो एक बहुत बड़ी बात है, और ऐसे अगर हम मतलब नॉर्मल भी अगर हम देखें तो न्यू टैलेंट्स क्या काम करेगा, फिल्म हिट होगी कि नहीं, उस पे एक प्रश्न चिन्ह रहता ही है, तो आप लोग उस चीज को कैसे ओवरकम करते हैं? जैसे कंटेंट अच्छा है, सॉन्ग अच्छे होने चाहिए, और न्यू कमर मिस टोटली न्यू नहीं होते, मिस 10% तो रहते ही है मार्केट के, जिनकी वजह से आगे टीआरपी मिले, लोग देखें, और जिनमें टैलेंट है उनको लेना जरूरी होता है, तो उनको उनके साथ काम करने का मौका भी मिल जाता है, काम भी अच्छा हो जाता है। बाकी प्रमोट करने का तो देखो, इंडस्ट्री में आजकल बहुत सारे ऑप्शंस हैं और काफी टाइम से है तो हर कोई जानता है, तो थोड़ा इजी हो जाता है। स्ट्रगल तो हमने भी किया है, लेकिन स्ट्रगल के बाद आज जाके इस मुकाम पे आए कि अभी जो भी प्रोडक्ट हम लेके जाएंगे तो सही जगह पे हम उसको दे सकते हैं। जी सर, बहुत बहुत अच्छा लगा आपसे सुन के ये बात कि न्यू टैलेंट्स के लिए आप लोग भी स्ट्रगल कर रहे हैं, और न्यू टैलेंट्स बहुत जल्द हम लोग अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स उनसे देखने को मिलेगा। घनश्याम मुलानी जी और दीप्ति जी को शायद कुछ पूछना है, तो वन बाय वन यू कैन आस्क सर। मुझे सभी से ये बात पूछनी है, एक्चुअली ये सवाल मेरे मन में और शायद हम सभी के मन में लगातार आता रहता है। घनश्याम जी ने जैसे मेंशन किया कि उनका कॉन्टेंट क्या है, उनका लैंग्वेज क्या है, उनकी भाषा क्या है, what type of culture are they showing, anti-national or anti a particular religion, Hindu or anti this kind of films. आप सबने भी नोटिस किया ही होगा कि हर पुरानी फिल्म में जो विलन होता था वो उस गांव का कोई ब्राह्मण या वहां का जमींदार या फिर कोई इन्फ्लुएंशियल हिंदू होता था, और जो सबसे अच्छा आदमी होता था वो एक माइनॉरिटी कम्युनिटी का होता था, लेट्स पुट इट दैट। सो ठीक है, अभी तक हम देखते आ रहे थे, हमने कभी नोटिस नहीं किया। बहुत सारे एनालिटिकल लोग हमारे साथ थे जिन्होंने नोटिस किया, इन्फ्लुएंस हमें बताया कि ऐसा हो। तो अब मुझे ये सवाल है, जो ये फिल्में बनाते हैं या प्रोड्यूस उसके लिए पैसा देते हैं, क्या वो इस चीज का ख्याल रख रहे हैं कि अब जो फिल्में बने उसके कंटेंट में, उसके स्क्रिप्ट राइटिंग में एंटी नेशन या एंटी हिंदुइज्म या एंटी एनी पर्टिकुलर रिलीजन इस तरह से बातें ना हो? शायद वो कभी कभी चीजें सेंसेशनलाइज हो जाती हैं, और मार्केट में जैसे पद्मावत आने वाली थी तो वो एंटी उसमें होने की वजह से ज्यादा पॉपुलर हो गई। वो एक पुरानी फिल्म में एक शायद मैंने डायलॉग सुना था, बदनाम हुए तो क्या हुआ, नाम ना होगा क्या, तो उसको इतना एंटी कर देते हैं कि वो एक्सट्रीम पॉपुलर हो जाती है और एक्सट्रीम हिट हो जाती है, और अरब वर्ल्ड में ऐसी फिल्मों का खुले हाथों से स्वागत होता है। तो क्या हम जो फाइनेंस करने वाले हैं, जो फिल्में बनाने वाले हैं या फिल्मों के स्क्रिप्ट को देखने वाले हैं, क्या वो इन चीजों का ख्याल रख रहे हैं? इस दिशा में हम किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं, मेरा सवाल है। नमस्ते। हाँ, मैम के सवालों का जवाब आई थिंक उमेश जी और सुमित जी बहुत अच्छे से दे सकेंगे। घनश्याम सर, आप देना चाहेंगे? जी, मेरा भी इसी से कुछ जुड़ा हुआ सवाल है। अभी जैसे ये कह रही थी कि जिस तरह से हमारा जो कल्चर जिस तरह से पोर्ट्रे हो रहा है, ये तो इस विषय पे तो हमारी बात हो गई, लेकिन कैसे है कि अगर आपको याद होगा, ये पद्मावत की जो कंट्रोवर्सी, ये तो अभी हुई थी, यानी बहुत पुरानी नहीं है, ये अभी कुछ सालों के अंदर की बात है, लेकिन इसके पहले कंट्रोवर्सी हुई थी जिसके बारे में आज कोई बात नहीं कर रहा। एक हुई थी, मूवी का नाम था, साउथ से ही आई हुई मूवी थी हमारे ख्याल से, जिसका नाम था मुस्तफा।
और जिसको प्रेशर ला करके बदला गया गुलाम मुस्तफा, यानी जो लोग जो भी हो जो कम्युनिटी हो हमें उससे मतलब नहीं है, लेकिन इस तरह के जो तरीके होते हैं इंटरफेरेंस के या डोमिनेशन के, इस बारे में आने वाले समय में इसके लिए क्या सेफगार्ड्स क्या रखे जाएंगे या बनाए जाएंगे, या फिर इसके बारे में कोई चर्चा या कुछ इसके बारे में सोच, इस बारे में आगे का क्या विचार है? ये मैं चाहता हूं कि इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग भी हमें कुछ इस बारे में गाइड करें, और सुमित सर के पास अगर कोई जानकारी हो तो वो भी हमें कृपया इस बारे में गाइड करें। रजनी जी, इवन अशोक मोटवानी जी वुड लाइक टू आस्क समथिंग, बट ही वांट्स टू मेक अ पॉइंट, सो आफ्टर ही इज डन आई कैन एड्रेस द इश्यू। यस, ओके, ओके। नमस्ते, एम आई ओके साउंड? यस सर। You know, I heard everybody, and I just want to point out experiences. कि ये जो हम change का keep कर रहे हैं, उसके लिए बाकी सब लोग जुट कर रहे ना, ये जो change का हम लोग dream कर रहे हैं, मेरा जो personal अनुभव रहा है कि if you touch a person, you know, you have to explain it in a decent way. मैं अपना एक उदाहरण देता हूँ. If you recollect, late 80s, early 90s, there was a एक दौर हो रहा था double meaning songs वाले, और उसमें एक superstar बन गया लड़का, दूर सब उसमें रहता था, डांस अच्छा करता था, और सभी लाइक उसकी जो stardom थी, it was unheard of after Rajesh Khanna, he was that level like. तो मेरे ख्याल से जी टीवी जो आया 92 या 93 के बाद आया है, उसके थोड़ा पहले की बात है, सिर्फ दूरदर्शन होता था. तो वहां पर एक डिस्कशन हो रहा था, और उसमें ये विषय निकला कंटेंट का और कल्चर का, और ये सब निकलते हर दो तीन साल में विषय अच्छे तरीके से सामने आ जाते हैं. तो there were two persons, एक करिश्मा, I think she must have been just 16, 17, 18 or something, and वो time पर रजनी जैसे कपड़े पहनती थी, वो माला लगाती थी, and the questions were little pointed. She walked out. The hero stayed put, and he started highlighting that aspect. So I asked him कि यार ये सब double meaning वाले गाने आप गाते हो, तो आपको कुछ फीलिंग आती है कि नहीं करना चाहिए ऐसा वैसा? बोले जनता चाहती है, हम कर देते हैं. बोले यार तीनों हीरो तुम लोग मैट्रिक फेल, कौन से पीएचडी हो सोशल साइंस में, दैट यू विल डिसाइड जनता क्या चाहती है. सो आई एम टेलिंग दिस स्टोरी बिकॉज आई रियली वांट टू अप्रिशिएट दैट मैन दैट कंप्लीटेड द इंटरव्यू एंड ऑल दैट. व्हेन ही केम आउट इन अ वेरी फिल्मी स्टाइल, ही गेव मी अ गुड हग एंड सेड के अशोक भाई जो आपने बात कही ना, दिल को छू गई, आज के बाद नहीं करूंगा. सो दिस वॉज अ वे ऑफ कनेक्टिंग विद दैट सुपर स्टार. एंड इफ यू नोटिस पोस्ट 92, गोविंदा नेवर डिड डबल मीनिंग सॉन्ग्स, एंड ही वॉज अ वेरी बिग मैन, एंड आई हैपन टू मीट हिम फ्यू इयर्स लेटर, and we traveled together and things like that. 5-6 ghante ki flight thi, but this man, I was escorting Ghulam Ali and Anoop Jalota. We had done a friendship concert in Mauritius. We were returning from there, and while coming and going, both he was on the same flight. So jab return ho rahe the, so this man, after the seatbelt sign, he stood and he was facing Ghulam Ali, Anoop Jalota and me. First class mein hum 6-7 log the. And he spoke for 4-5 hours. In that 4-5 hours, he won everybody. And Ghulam Ali started singing, Anoop Jalota started singing, he started narrating his dialogues and became such a good friend. And then he told his wife that, you know, this man changed my life. And when the number came to give the number, Shashi, his secretary, was giving his number. And Govinda told him, no, give him my direct number. You know, he can contact me anytime. Now he has become such a big influence that we took little bit of initiative and it happened. You know, कम से कम एक आदमी तो सुधर गया या अपनी तरफ आ गया. So ये जो हम लोग
normally, you know, we have assumed that these are big projects and it cannot be done and all that. Dusra, main aapko batana chahta hu. Ek bar maananiya Raju bhaiya ne mereko Dadar karyalay mein bulwaya. Aur meeting was very short. Lunch break tha. Usme bahut hi mere liye to bahut hi mahatvapurna meeting raha wo. Unhone sirf ek sentence kaha ki Ashok aap media se ho. और सावरकर चलचित्र 12 साल से अटका हुआ है, आप 2-3 महीने छुट्टी लेके इसका कंप्लीशन करो. और मेरे साथ वो टाइम पर, इफ यू रिकॉलेक्ट, देयर इज अ जेंटलमैन हू इज नाउअडेज ऑन टीवी ऑल द टाइम, स्पोक्स पर्सन एंड वेरी बिग गाय, शेषाद्री चारी. तो जैसे ही हम लोग पितृछाया से बाहर निकले गेट से, ही गेव मी अ हग एंड ही सेड, तेरा नसीब खुल गया. हम तो झोला लेके घूमते रहते हैं कि हमको कुछ काम बोलेंगे, आपको बोला है आप रियली छुट्टी लो, आप रियली इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करो. एंड व्हाट चैलेंजेस आई हैव फेस्ड अदर 3 months, 4 months एंड ऑल दैट, वी फिनिश द प्रोजेक्ट, वी हैव शोन इट टू अटल जी, वी हैव शोन इट टू अडवाणी जी. दैट वॉज द फर्स्ट फिल्म ऑन सावरकर विच वॉज डिफिकल्ट फॉर 12-13 ईयर्स बिकॉज ऑफ कांग्रेस और एक्स वाई जी डिस्कशन. अभी भी मैं देखता हूँ टीवी में डिस्कशन चलते रहते हैं. But we completed the task, you know. So if you take little bit of initiative, things will fall in place. Or money ki baat karte rehte ho. See, you have to accept certain facts. Ye log apni dunya mein hai, aur apni dunya mein inki jo demands hain, they are not realistic. Kaun se project mein aapko, you know, 300 crores chahiye and all that. Baad mein aapne apne aankhon se dekha ki ek ek do do crore mein film ban rahi hai. अच्छी चल भी रही है. मैं 140 एपिसोड्स कर चुका हूं वैल्यू एजुकेशन के ऊपर, बिकॉज नोबडी एल्स वाज टचिंग इट. सो वी फाउंड यू नो वन मेगा कॉर्पोरेशन, दे देयर ट्रस्टीज वर मस्ट बी नोइंग ऑल ऑफ देम, दे सेड दिस गाय इज गुड फॉर कंप्लीशन, गिव हिम द टास्क, ही विल डू इट. सो वी फिनिश दोज 50 एपिसोड शॉट इन केशव सृष्टि, ओन कैमराज, ओन डायरेक्टर्स, ओन फ्रेंडली सर्किट, एवरीबडी. Now it is going on Doordarshan for 4 years. Man ki baat ke baad hamara slot hai. Value addition ke upar kisi ne khali bhashan hi diye, kisi ne kuch kaam nahi kiya. Ya kiya bhi hoga, it was not noticed. But this is an example. Now today 80,000 schools are connected with foundation. Gentleman is more busy not balancing his $1 billion company, but you know, doing the foundation work. Ye dedication ka sawal hai. Aur आप कुछ इनिशिएट करिए, अच्छे लोग जुड़ते जाते हैं, काम होता जाता है. जी सर, बहुत खूब कहा आपने, जहां चाहे वहां रहा है. बिल्कुल. तो सर सुमित जी कुछ कहना चाह रहे थे. सर आप म्यूट में हैं. सबसे पहले तो हम फिल्म्स को राइट लेफ्ट सेंटर बैन नहीं कर सकते. सेंसर बोर्ड हैज टू टेक अ कॉल के कौन सा पार्ट ऑब्जेक्शनेबल है विद इन द पर्व्यू ऑफ लॉ. ओके, आज मेरी भावनाएं आहत हो रही है इसलिए फिल्म बैन होनी चाहिए, वो काम सेंसर बोर्ड नहीं कर सकता. हाँ, नीचे लोगों को नहीं देखना है तो नहीं देखेंगे. मुझे अगर पसंद नहीं है फिल्म, या मुझे अगर एक्ट्रेस का नाक भी पसंद नहीं है तो मैं बोल सकता हूँ ये फिल्म मत देखो क्योंकि ये एक्ट्रेस का नाक बराबर नहीं है, या ये एक्टर का आवाज अच्छा नहीं है, डांस अच्छा नहीं कर सकता तो आप मत देखो. इट इज नॉट जस्ट अबाउट द स्टोरी, इट इज अबाउट कि मुझे इसका चेहरा अच्छा नहीं लगता इसलिए आप इसका फिल्म मत देखो. वो नीचे लोगों को बोलने का हक है, बट विद इन द पर्व्यू ऑफ लॉ. यानी दे के नॉट से आज मैं बोलूं कि मुझे ऋतिक रोशन का डांस अच्छा नहीं लगता, उसकी नाक बहुत अच्छी है, मेरे से स्मार्ट दिखता है, मुझे पसंद नहीं है तो आपने उसकी मूवी नहीं देखनी चाहिए. वो मैं बोल सकता हूँ, लेकिन मैं ये नहीं कर सकता कि भैया अगर फिल्म निकलेगी तो हम सिनेमा हॉल जला देंगे. हम हमारा व्यू रखेंगे, लेकिन वो हमारा है. गवर्नमेंट के लेवल पे, सेंसर बोर्ड के लेवल पे, दे कैन लुक एट, नॉट लुक एट दोज थिंग्स. अगर फिल्म बनती है, बिकॉज ये कॉन्ट्रोवर्सीज होती है, लोगों को फोन आते हैं और उन लोग बोलते हैं अरे तुम्हारे सो एंड सो सेंसर बोर्ड में ये फिल्म कैसे पास कर रहे हो. अरे भाई, इफ इट इज फिटिंग. और ये क्या होगा, आज अगर इस तरह से, कल सुबह जब बीजेपी की सरकार जाएगी, फ्रीडम ऑफ स्पीच तो रहने वाला है. अगर आज हमने तोड़ा, कल सुबह तो कोई दूसरी फिल्म होगी, चाणक्य पे बनेगी, या फिर श्रीराम पे बनेगी, या महाभारत पे बनेगी, या दूसरे कोई इश्यू पे बनेगी. जैसे अशोक जी ने बोला कि सावरकर की फिल्म निकलने नहीं दे रहे थे. क्यों?
क्योंकि फ्रीडम ऑफ स्पीच को कांग्रेस ने मर्डर किया था. कैन बीजेपी डू इट? नो. बीजेपी हैज टू वर्क विद इन द पर्व्यू ऑफ लॉ. सेंसर बोर्ड हैज टू वर्क विद इन द पर्व्यू ऑफ लॉ. हाँ, लोग उसके अंदर गलती निकाले. आदि पुरुष को पास कर दिया था. आदि पुरुष में गलतियां निकली तो मनोज मुंतजिर को भी माफी मांगनी पड़ी, सीन्स डिलीट करने पड़े. और सुप्रीम कोर्ट ने भी ऑब्जर्वेशन दिया कि भैया ये सुप्रीम कोर्ट या इलाहाबाद हाईकोर्ट समथिंग के अगर यही मुसलमानों के बारे में होता, और ये उनका ही वर्ड है, मैं कुछ तो अभी तक क्या क्या हो गया होता. ये तो हिंदू है इसलिए कुछ नहीं हो रहा है. ओके, सो द थिंग इज वी हैव टू रिस्पेक्ट द सैंक्टिटी ऑफ लॉ एंड सैंक्टिटी ऑफ द इंस्टीट्यूशन. हमें जो लगता है उसके हिसाब से फिल्म कट यू नो नहीं बनेगी या इसको रिलीज नहीं किया जाएगा. सब बनेगा मार्केट में, जिसको है तो जो पैसा लगा सकता है. आज इसके बाद भी फिल्म आएंगे. ड्रग मनी आज क्या बंद हो गया है? आज भी ड्रग्स कितने पकड़े जा रहे हैं? 25,000 टन ड्रग पकड़ा गया इंडिया में. और 25,000 पकड़ा गया है तो दूसरा कितना हजारों टन ड्रग बिका होगा, उसका पैसा भी तो आने वाला है. तो वो फिल्म बनेगी, उसको सिर्फ डीबंक करना जरूरी है. सर, मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगी. मैं पूछना चाहूंगी एक्चुअली, आजकल यूट्यूब्स में बहुत सारे फिल्म्स हम देख पाते हैं, या यूट्यूब में बहुत सारे फिल्म्स को जो मतलब सिनेमा हॉल में वो रिलीज नहीं कर पाते, यूट्यूब्स में करते हैं. तो यूट्यूब भी एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बन गया है. वी हैव मिलियंस ऑफ पीपल इन यूट्यूब, और टीवी से ज्यादा तो लोग यूट्यूब में रहते हैं जो कि 24 आवर्स एक्सेसिबल है. तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? हाउ इट हैज क्रिएटेड अ पॉजिटिव एस्पेक्ट फॉर अस? इट हैज डेमोक्रेटाइज्ड द होल प्रोसेस ऑफ फिल्म मेकिंग. क्योंकि ये जो अगर आप देखेंगे फिल्म का डिस्ट्रीब्यूशन पार्ट, और उसके अंदर भी अब जो डिस्ट्रीब्यूशन, पहले जो डिस्ट्रीब्यूशन था उसके अंदर क्या हो रहा था, सिर्फ सिनेमा हॉल थे और पहले सिंगल स्क्रीन थे. तो देश भर में कुछ 20,000-22,000 स्क्रीन सिनेमा स्क्रीन थे एक जमाने में. आज वो कम हो गए क्योंकि मल्टीप्लेक्स में कन्वर्ट हो गए हैं, और उसका कंट्रोल डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू होता था. आज दे आर सेंट्रलाइज, जैसे PVR है, ये है, वो है, वो सब कंपनियां कंट्रोल करती है. अब उन लोग बोलेंगे कि हमें तुम्हारी फिल्म रिलीज नहीं करनी है, या फिर अगर मैं फिल्म बनाऊँ तो मुझे वो जो 4-5-6 बड़े नाम है उसके पास ही जाना पड़ेगा, उनको मेरी फिल्म देनी पड़ेगी और वो बाद में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे इनके थ्रू. तो देर इज अ स्ट्रैंगल होल्ड ऑफ द बॉलीवुड लॉबी. ये जो एक तो OTT, ऊपर से YouTube, इससे डेमोक्रेटाइज हो गया. मुझे फिल्म बनानी है, आई एम अ स्मॉल बजट फिल्म मेकर, या आई एम स्टूडेंट, मेरे साथ 4-5 लोगों ने मिलकर फिल्म बनाई, YouTube पे डाला, YouTube पे चल गया, व्यूज का पैसा आता है, एड्स के पैसे आते हैं, गूगल सेंस का पैसा आता है, एडसेंस का पैसा आता है, तो मुझे वहां से भी रिकवरी हो रही है. तो आई वुड से के ये इंटरनेट हैज डेमोक्रेटाइज द होल इंस्टीट्यूशन ऑफ फिल्म मेकिंग. ये पहली चीज है. दूसरा, पैंडेमिक ने एक बहुत बड़ा चेंज किया. अब ये क्वेश्चन आता है सबके मन में कि, और ये मैं बिकॉज आई एम फाइनेंस, आई एम फंडिंग, आई हेल्प रियल एस्टेट डेवलपर्स फंड, आई फंड देयर प्रोजेक्ट्स, कि आज रियल एस्टेट की वैल्यू कितनी रही है. पहले लोगों को सिनेमा हॉल बनाना पड़ता था, देयर वाज अ रियल एस्टेट जहां जाके उन लोग फिल्म देखते थे. आज तो हम लोग हमारे घर के अंदर थिएटर बना डालते हैं. OTT में हम लोग, मैंने कैलकुलेशन किया, मेरा कुछ 13,500 रुपए का सब्सक्रिप्शन में मेरा साल भर का काम हो जाता है. अगर मैं दोस्तों के साथ जाऊंगा तो मेरा 13,500, मैं 4 लोग के साथ जाऊंगा तो 2,000-2,500 रुपए तो मेरा नाश्ते का खर्चा हो जाएगा. फिल्म में 400-500 रुपए के तो पॉपकॉर्न और ड्रिंक्स आते हैं, कोको कोला, थिएटर का पैसा अलग. तो अब मैं घर पे बैठ के, तो रियल एस्टेट का वैल्यू धीरे धीरे कम होने लग गया है और लोग घर पे बैठ के देखने लग गए हैं. तो दिस इज अनदर चेंज इन द होल फिल्म इंडस्ट्री एंड द फिल्म डिस्प्ले इकोसिस्टम. तो ये चलने वाला है. YouTube बढ़ेगा, नए OTT प्लेटफॉर्म्स आएंगे, तो ये बढ़ने वाला जी. और अभी ये देखा गया है कि बहुत सारे बड़े बड़े फिल्म मेकर्स भी Amazon Prime, Disney Hotstar, ये सब में भी रिलीज करते हैं, देन PVR और मल्टीप्लेक्सेस को छोड़ के. तो ये एक बहुत बड़ा चेंज आया है, दैट पीपल वांट टू मींस मेक द थिंग्स इन अ स्मॉल वे, बट इट हैज अ लार्जर इफेक्ट. तो सर, वुड यू लाइक टू हाईलाइट सम पॉइंट्स ऑन इट? यस. इसमें क्या मालूम है, नॉर्मली फिल्म में प्रिंट और पब्लिसिटी, दैट इज अ ह्यूज कॉस्ट. 20-25% ऑफ द फिल्म मेकर टोटल बजट इज प्रिंट एंड पब्लिसिटी. ओके, जिसके अंदर एड्स आते थे पहले, पुराने जमाने में बैनर्स लगते थे, पोस्टर लगते थे गांव भर में,
टाइम्स ऑफ इंडिया और वो सब में पहले पेज आता था जहाँ फिल्म कहाँ कौन सी फिल्म लगी है, आप क्या गुवाहाटी में भी जो लोकल पेपर होगा 20 साल पहले उसके अंदर आता होगा कि ये सिनेमा हॉल में ये फिल्म है। तो ये प्रिंट एंड पब्लिसिटी का एक कॉस्ट होता था। बाद में उसके अंदर एक इवोल्यूशन आया कि ये यू नो इंस्टेड ऑफ मेकिंग इट इन फिल्म हार्ड ड्राइव ट्रांसपोर्ट होने लगी। उसके बाद में डायरेक्ट सैटेलाइट लिंकेज आ गया। लेकिन सैटेलाइट लिंकेज में प्रॉब्लम क्या था कि वो क्वालिटी ऑफ द फाइल विच इज डाउनलोडेड वॉज नॉट दैट ग्रेट। जी ने उसके अंदर काम किया था लेकिन उसके अंदर प्रॉब्लम आते थे, उसका डिस्प्ले क्वालिटी उतना अच्छा नहीं था। आज के तारीख में तो आप बना दो, आप अपलोड कर डालो ओटीटी पे, यूट्यूब पे, फाइल एक बार अपलोड हो गई तो काम हो गया। तो आपका एक तो डिस्ट्रीब्यूशन का कॉस्ट नियरली जीरो जैसा हो गया, कुछ लोग एडवर्टाइज थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ करेंगे, प्रिंट का कॉस्ट तो टोटली जीरो हो गया। दूसरा, आपको जो स्क्रीन्स के लिए मारामारी करनी पड़ती थी, जो फाइट मारनी पड़ती थी कि मुझे 2000 स्क्रीन चाहिए, तो सलमान खान की मूवी आ रही है 5000 स्क्रीन सलमान खान ले रहे हैं, ओके, दूसरे बंदे को बाद में दूसरा हफ्ता रुकना पड़ेगा, ईद के टाइम में दिवाली के टाइम में तो किसी को स्लॉट नहीं मिलेंगे, तो उसके बदले ओटीटी पे डाल दो, कोई टेंशन ही नहीं है। और लोगों को भी इकोनॉमिकल हो रहा है, आज के तारीख में मैं सिनेमा हॉल में जाऊँ 450 पीवीआर में जाऊंगा, 600 रुपए की टिकट है, 200-300 रुपए का पॉपकॉर्न, दूसरा 200 रुपए के ड्रिंक्स लू, 1000 रुपए के बदले तो साल भर का 2000 रुपए का सब्सक्रिप्शन लेके बैठ जाओ घर पे। जी सर, तो लोगों को भी सर, पता है कि चलेगा। जी बहुत बहुत अच्छा लगा सर, आपने इतनी सुंदर से हमें सब कुछ समझा दिया है, और वो जो एक ट्रांसफॉर्मेशन है इट हैज रियली कैन बी सीन इन द स्मॉल प्लेसेस आल्सो। नाउ पहले क्या होता था कि मूवीज देखने के लिए शहरों में ही जाना पड़ता था, लेकिन आजकल मोबाइल की वजह से हम घर पे बैठ के कहीं से भी वी कैन कनेक्ट एंड वी कैन वॉच द मूवी। सर मैं अभी एक लास्ट क्वेश्चन करना चाहूंगी उमेश जी से, व्हाट स्टेप्स डू यू बिलीव नीड टू बी टेकन टू सस्टेन एंड एनकरेज दिस ट्रेंड ऑफ प्रमोटिंग रियलिटी एंड टैलेंट इन बॉलीवुड, एंड आर देयर एनी सिस्टमेटिक चेंज दैट नीड टू बी ऑकर? देखिए, मेरा मानना एक चीज है कि अगर मिस कैरेक्टराइजेशन होता है कुछ फैक्ट्स के, कि अगर फिल्म मेकर्स इन द नेम ऑफ क्रिएटिव लिबर्टी कुछ मिस कैरेक्टराइज करते हैं, तो बहुत सारे ग्रुप्स आजकल खुल चुके हैं व्हाट्सएप में एंड इन अदर मैसेजिंग प्लेटफॉर्म्स में, जो एक बॉयकॉट कॉल देते हैं एंड इट हैज बीन वेरी इफेक्टिव। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे अगर हमको मूवी नहीं देखनी है, we can spread the word about the picture that this movie does not adhere to our culture and other things. Because mera manna hai ki jaise Sumit ji ne bhi bola hai ki soft power diplomacy bahut important hai. Aap dekh lijiye aaj ki date mein Korean movies, Korean ka jo K-pop hai, this is getting popular in India as well and it is popular world over as well. So our jo music hai, hamara music is very good, but the content of the films is not up to the mark even today. So, ये हमें एक प्रोटेस्ट रखना जरूरी है, वी हैव टू डू इट ऑन अ सस्टेन्ड बेसिस, इंफॉर्मेशन पास ऑन करना जरूरी है, और नए टैलेंट को अगर बढ़ाना है तो वी हैव टू गो डाउन टू द साउथ, एंड साउथ में एक बहुत बड़ा एक इकोसिस्टम है, इवन इन बिहार, बिहार में भी अभी आप देख लीजिए कितनी मूवीज आ चुकी है ओटीटी पे, जहां पे नए नए एक्टर्स को लिया जा रहा है, फर्जी करके एक आया था, इट्स अमेजिंग, यू कैन फाइंड, आप इरफान खान की एक्टिंग देख लीजिए, He was amazing like anything. आज हमारे बीच में नहीं है, बट उनकी एक्टिंग में एक संजीदगी थी, एक आप रिलेट कर सकते थे उनसे। सो दिस इज वॉट आई वुड फील दैट वी हैव टू फिगर आउट एक्टर्स हु कैन रिलेट विद द कॉमन मैन। टॉपिक्स लीजिए, सब्जेक्ट लीजिए, अगर वो टॉपिक्स एंड सब्जेक्ट विच इज कनेक्टिंग टू द करेंट ट्रेंड, उनके टॉपिक्स अगर हम दिखाएंगे, दैट इज इम्पॉर्टेंट। फैंटेसी का टाइम गया, फैंटेसी की आज कार्टून फिल्म हो गए, AI से लोग खुद ही कुछ बना सकते हैं। People want to see the real content. This is what I would like to say. Thank you. Okay. So as we are running ahead of our time, so it's time to end our session. But I am very much thankful to all the speakers and guests who are here today and have enlightened us with their insights. So it is a very knowledgeable session, and I would like that in future we can have another session on Bollywood. Thank you so much, Sohan sir, once again for giving us your valuable time. Last minute maine aapko bola aur aap aaye, to iske liye bahut bahut dhanyawad. Sumit ji, Umesh ji, Ashok ji, then we have Paulmi ji, then Malik sir, Malika
ma'am. So whoever is there in the screen, I would like to Ghanshyam ji, whoever is there in the screen, I would like to thank everyone from my heart. And I would like to ask Sarika ji to end the program. Thanks, Rajni. A very insightful program. In fact, I was listening at the backdrop. And, you know, sometimes you think about certain things, but you never understand the depth of how it can be. I was really, I think before even Deepti ji was talking about movies, and then Ghanshyam ji spoke about, you know, a Mustafa movie, and then they changed the name to Gulam. So, I mean, you know, these things actually prop up. I mean, it's amazing that how small things actually make such a big difference, and how the even the negative publicity is a publicity, as you say. But it's a great talk. Thank you so much for joining us. I really feel privileged that you all have joined. It's a great honor. Thank you so much for your valuable time. And Rajni, you're very good, really good hosting. I really, really liked it. And bahut bahut dhanyawad aap sabhi ka. Bahut acha laga. In fact, main sun rahi thi. और काफी बार हुआ कि एक क्वेश्चन पूछना चाहिए और फिर किसी ना किसी ने उसका जवाब दे दिया. इट इज अमेजिंग. मतलब वी आर इन लंदन और हमें कभी कभी ना, जैसे जब कश्मीर पे मूवी आई थी, वी कुड सी द डिफरेंस. यहाँ पर उसको रिलीज नहीं करने दिया था लंदन में. इट वाज नॉट रिलीज ऑन द रिलीजिंग डेट. और फिर उसके मतलब कुछ कुछ ऐसी चीजें हो जाती हैं जिसको तुम फील कर सकते हो, विच इज रियली आई ओपनिंग टू अ सर्टेन एक्सटेंट टू लिसन टू ऑल ऑफ यू. अशोक जी, घनश्याम जी, फुलमी जी, उमेश जी, सुमित जी, सोहन जी, वेरी वेरी नाइस. थैंक यू सो मच. आई रियली ओ दिस एंड आई होप वी कैन डू मोर सेशंस लाइक दिस एंड वी कैन क्रिएट द अवेयरनेस. थैंक यू सो मच. थैंक यू. Yeah, take care. Have a good evening. Thank you so much. Bye-bye. Bye. Thank you very much. Thank you, Rajni ji, for inviting me. Thank you, everyone. Sarika ji, thank you very much. Thank you. Thanks a lot. Bahut dhanyawad, sabhi ka. Thank you. So we are ending the session. I'll close the meeting now. Bye.